आप लोगों का भी बड़ा मशीन जो है वो नीचे का धागा खराब कर रहा है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हम 30 सेकंड के अंदर आप लोगों को बताने वाले हैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो सबसे पहले आप लोग को इसका कपड़ा को निकाल के हटा लेना है। कपड़ा को हटा लेने के बाद आप लोग इसका जो बॉबिन केस है उसे भी निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे निकाल लिया। उसके बाद आप लोग इसका धागा को चेक करना है। तो ये देखिए, इसका जो धागा है वो बहुत ज्यादा टाइट आ रहा है, जिसके कारण जो नीचे का जो धागा है वो उलझ रहा है। इसे आप लोग को थोड़ा सा इस नट को थोड़ा सा लूज कर देना है। देखिए दोस्तों, लूज करने के बाद हमारा धागा जो है वो ठीक आ रहा है। चलिए अब हम इसे लगा करके फिर सील करके देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, बॉबिन केस को हमने लगा लिया। अब चलिए हम इसे सील करके देखते हैं कि अब हमारा सिलाई कैसा हो रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल ये फिनिशिंग से होने लगा। अब यहाँ पे ये देखिए, ये जो उलझ रहा था वो धागा यहाँ पे है। अब देखिए बिल्कुल जो फिनिशिंग से सिलाई करने लगा।